एक महिला बस कार धोने के लिए सेल्फ सर्विस वॉश स्टेशन गई थी, लेकिन उसे क्या पता था कि उसकी जान पर बन आने वाली है। शुरुआत में सब कुछ ठीक चल रहा था, चारों ओर की सफाई ब्रश नॉर्मल काम कर रहे थे, लेकिन कार आधी ही धुली थी कि अचानक एक शॉर्ट सर्किट हो गया और उसकी वजह से कार वॉश का ट्रांसपोर्ट बेल्ट अटक गया। अब कार वहीं पर फंस चुकी थी, दोनों तरफ के रोलर्स तेजी से घूमते जा रहे थे। महिला घबरा गई और इमरजेंसी बटन दबाया, लेकिन वहाँ कोई इंसान था ही नहीं। वो तुरंत फोन निकालती है मदद के लिए, पर पता चलता है कार के अंदर नेटवर्क ही नहीं है। अब उसे समझ आता है कि कुछ करना पड़ेगा, तो वो गाड़ी स्टार्ट करती है खुद ही बाहर निकलने के लिए, पर टायर बेल्ट में फंसा था। गाड़ी आगे नहीं बढ़ रही थी, चाहे जितना एक्सेलरेट कर ले। तभी अचानक सनरूफ यानी छत वाला शीशा अपने आप खुल जाता है। वो